जय हिंद दोस्तों, मैं उत्तम कुमार आज बनाने वाला छोटी वॉशिंग मशीन। मैं ऐसी ही मज़ेदार वीडियो बनाता रहता हूं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बराबर में आपको घंटे का निशान दिख रहा है उसे भी दबा लीजिए, ताकि उससे क्या होगी, मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मैं ऐसी ही मज़ेदार वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो के पास। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी मशीन बनकर तैयार है। अब इसमें हम पानी डालते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें कुछ कागज़ के टुकड़े गिरते हैं और ऊपर से इसका ढक्कन बंद कर देते हैं और हम वॉशिंग मशीन को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मशीन अपना काम कर रही है। आप ऐसे घर पे बना सकते हैं बच्चों को दिखाने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड कैसी लगी मेरी वॉशिंग मशीन? अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बराबर में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे दबा दीजिए, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। गुड बाय। ठार में मुंडा बदनाम हो गया, ठार में मुंडा बदनाम हो